रुको बेटा, तुमको तो बाद में देखते हैं। चलो बे, तुम लोग अपना चेक कराओ। चल बे, अब नीचे आ, तेरा नंबर है। चला, क्या हो गया है ना तुमको? ऐसा कैसे खास कूद रहा है? अरे सर जी, हमको खांसी का बीमारी हो गया है। बीमारी हो गया है? ला एडमिट कार्ड दिखा। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। पासबुक साले तू, चेक बुक, गैस बुक, अबे साले एक्सरे। कौन है? एक मिनट। हाँ, सारी बात